సత్యధర్మ ప్రేమ నిత్యమై ఉండిన పొడమి తల్లి ఎంతో పులకరించు, విశ్వశాంతినిచ్చు, వివిధ సౌఖ్యమునిచ్చు వినుడు భారతీయ వీరసుతుడా. ఇది సత్య ధర్మ శాంతి ప్రేమ జైసే మానవీయ మూల్య ఇస్ దేశ్ మే రహే తో ఇస్ భారత్ మాతా కో కితనీ ప్రసన్నతా హోగీ, వో ఇస్ దేశ్ కో కితనీ సమృద్ధి సే కితనీ శాంతి సే కితనీ శాంతి కా ఆశీర్వాద్ దేగీ యే ఆజ్ హమ్కో సమజ్నా హై భారతీయ హోనే కే నాతే. విద్యావాన్ వ్యక్తికి పహచాన్ వినమ్రత సే హోతీ హై. ఔర్ ఆజ్ హమారే మధ్య ఉపస్థిత్ మాననీయ శ్రీమతి బేబీ రాణీ మౌర్య జీ, రాజ్యపాల్ ఉత్తరాఖండ్ నే జిస్ వినమ్రత సే హమ్ సబ్సే బాత్ కీ హై, యే ఉన్కే వ్యక్తిత్వ కీ, ఉన్కే సహీ విద్యావాన్ హోనే కీ పహచాన్ బతాతీ హై. ये मैं सिर्फ शब्द नहीं है, मैं सचमुच में समझ कर जान कर ये कह रहा हूँ, क्योंकि कुछ ही क्षण पहले यहाँ के उप मुख्यमंत्री जी आए थे, उनका यहाँ पर आना अकस्मात हुआ और हमने उनको भी आमंत्रित किया कि वो भी आए यहाँ पर. और हम जानते हैं कि जब ये एक इस तरह का सरकार से संबंधित कोई भी ऐसा समारोह आयोजन हो तो बड़े प्रोटोकॉल्स होते हैं, లేకిన్ ఫిర్ భీ హమ్నే ఉన్సే నివేదన్ కియా కి వో బాత్ కరేంగే ఔర్ వో జానే కి ఇచ్ఛా రఖతే హై. ఆప్సే నివేదన్ హై కి ఆప్ ఇస్కీ అనుమతి దే, ఔర్ ఉన్హోనే తురంత్ అనుమతి బినా కుచ్ సంకోచ్ కే ది. యే ఉన్కే వ్యక్తిత్వ కి పహచాన్ బతాతీ హై, యే దర్శాతా హై కి సచ్ముచ్ మే ఉన్కే అందర్ యే వినమ్రతా హై, ఔర్ యే వినమ్రతా సహీ శిక్షా సహీ విద్యా కి దేన్ హై. విద్యా దదాతి వినయం, విద్యా వో హై జో వినయ బనాయ హమ్, వినమ్ర బనాయ హమ్, వినయతా దే హమ్. ఔర్ యహీ పహచాన్ హోతీ హై సహీ విద్యావాన్ వ్యక్తి కి. హమ్ జబ్ జర్మనీ మే థే తో కిసీ నే పూచా కి సంసార్ కే సారే జో కష్ట హై, సారే జో దుఃఖ హై, సారీ జో సమస్యాయే హై, ఉస్కా క్యా సమాధాన్ హై, వాట్ ఇస్ ద సొల్యూషన్ టు ఆల్ ద ప్రాబ్లమ్స్ ఇన్ ద వరల్డ్, సమ్వన్ ఆస్క్డ్ us ఇన్ జర్మనీ. ఐ సెడ్ give the right kind of education to every child born on this earth. Sabhi bachcho ko jo bhi ho is duniya mein sabko sahi shiksha di jaye, yahi iklauta samadhan hai duniya mein jo bhi samasya hai sabke liye. Shiksha hum de rahe hain lekin sahi shiksha de rahe hain ya nahi is par vichar karna bahut avashyak hai. Wo shiksha jo manav ko matra engineer, doctor, lawyer ya koi bhi leader banaye, wo పూరి శిక్ష నహీ హై. సబ్సే పహలే జో మానవ్ కో మానవ్ బనాయే, అచ్చా మానవ్ బనాయే, ఔర్ జబ్ వో అచ్చా మానవ్ బనేగా తభీ వో అచ్చా ఇంజీనియర్ హోగా, అచ్చా డాక్టర్ హోగా, అచ్చా టీచర్ యా గురు హోగా, కిసీ భీ క్షేత్ర మే జో భీ కార్య కరేగా వో మానవ్, వో పూర్ణ రూప్ సే అచ్చీ తరహ సే కరేగా. తో యే హమారే సంస్థా కి, హమారే ఇస్ ఇన్స్టిట్యూట్ కి, ఇస్ యూనివర్సిటీ కి యహీ ఉస్కా ఉద్దేశ్య హై कि हम मानव को सचमुच में सही मानवीय मूल्यों द्वारा मानव पहले बनाएं और बाद में वो बाकी सब बनते रहेंगे. जो बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं, माननीय राज्यपाल जी कह रही थी उनके मुख पे जो तेज है, जो कांति है, जो उनकी चमक है, वो उन्होंने कहीं नहीं देखा, किसी भी और इंस्टीट्यूट में नहीं देखा है. शी हैजंट सीन दिस ब्राइटनेस, दिस तेजस, दिस the faces are so bright and charming, that's what she was saying. ye isi karan se hai kyunki wo hriday unka parishuddh hai, pavitra hai, aur wo isiliye kyunki unki shiksha jo hai wo sahi tarah ki hai, samskar se bhari shiksha hai. this education which is given with culture in it, that alone will make us good human beings. and today time has come, samay aa gaya hai ki bharat ki jo धरोहर है, आध्यात्मिक धरोहर है, उसको हम विश्व के कोने कोने तक पहुँचाएँ, क्योंकि ये एकमात्र उपाय है इस विश्व को
इस अधपतन से बचाने का। जब हमारे उपनिषद, हमारे वेदों में जो कहे गए वचन हैं, ईशावास्यम इदम सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजीता मा गृध कस्य स्विद्धनम, ईशावास्य उपनिषद की में कहा गया ये वचन कि सब कुछ दिव्य है, जो चल है, अचल है, चराचर है, सभी में भगवान है, इसलिए किसी को कोई दुख ना पहुंचाओ, सबके साथ त्याग के साथ व्यवहार करो, किसी का कोई हम न लें बल्कि जितना हो सके हम दूसरों को दें। ये हमारे भारतीय संस्कृति के आधार मूल्य हैं और इसे हम यदि विश्व के कोने कोने तक पहुँचाएँ तभी जो भी समस्या है, शांति है, जितनी भी दूसरी समस्याएं हैं सबका समाधान हो सकेगा। तो जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं उनको तो ये अवसर मिल गया है, लेकिन ये सोच आई कि जो पढ़ के निकल चुके हैं, मतलब गलत पढ़ के निकल चुके हैं, उनका क्या किया जाए, जो ऑलरेडी डॉक्टर बन चुके हैं, इंजीनियर बन चुके हैं, लीडर्स बन चुके हैं, सब तरह के रंग क्षेत्र में पहुंच चुके हैं, अब उनको कैसे बदला जाए, वो तो वापस नहीं आएंगे पढ़ने के लिए हमारी यूनिवर्सिटी में। तो उनके लिए ये कार्यक्रम बनाया गया है कि वो भी यदि उनके मन में ये इच्छा है कि वो जाने कि किस तरह वो बेहतर, अपने डॉक्टर हैं तो कैसे अच्छे डॉक्टर बने, इंजीनियर हैं तो कैसे बेहतर इंजीनियर बने, टीचर हैं तो कैसे गुरु बने, माता पिता है तो किस तरह अपने बच्चों को पाले, उनका पोषण किस तरह से करें, कैसे सही दिशा दें, इस बारे में वो भी सीखे, वो भी जाने। संस्कृत में यदि लिखा जाता तो शायद सभी को नहीं समझ में आता, इसीलिए आज की मजबूरी है कि हमें ये इंग्लिश में बनाना पड़ा पहले, लेकिन आने वाले समय में ये भारत की सभी भाषाओं में इसका हमें ट्रांसलेशन होगा, और वही नहीं विश्व के कई भाषाओं में भी हम इसको प्रस्तुत करेंगे। आज विश्व के कई देशों से यहाँ पर उपस्थित है, भक्त हैं, श्रद्धालु हैं, और इनमें से कई वो हैं जो इस इंस्टीट्यूट ऑफ ह्यूमन वैल्यूज़ को अपने देश तक ले जाने वाले हैं और उनकी भाषाओं में इसको बदल कर वहाँ के लोगों को, युवक युवतियों तक और सभी क्षेत्र में लोगों को ये पहुँचाने का उन्होंने कार्यभार उठाया है। उन सभी का अभिनंदन कि उन्होंने एक बहुत अच्छे कार्य के लिए अपने को समर्पित किया है। यू हैव ऑफर्ड योर सेल्फ फॉर अ वेरी ग्रेट कॉज टू टेक दीज ह्यूमन वैल्यूज़ टू द कॉर्नर्स ऑफ द वर्ल्ड, to your own countries by translating into the languages that your people can understand, to all the problems of the world. This is the one and the only solutions. When human beings become better human beings, the world will become better. And that is the only solution, and I don't see any other solution to the problems of the world today. No policy, koi policy dwara ya kisi bhi rule ke dwara ya kisi bhi bade, by any other method, we cannot change the world. अंदर से बदलना है, बाहर से नहीं बदल सकते। We can't change the world from outside. We have to change it from inside. Inside of the persons have to become better. They have to become better humans. And this is humanness. When you give more, take less, that is humanness. When you sacrifice for somebody else's sake, who is more needy than you, that is humanness. When your heart melts at the pain and the misery of your fellow beings, that is humanness. When you feel like doing something for somebody, not just for yourself selfishly, that is humanness. So this Institute of Human Values is primarily to make humans good human beings. And when they become good human beings, they'll definitely become gods. Because we know that everyone is divya swarup. Yadevi sarvabhuteshu, shakti rupena samstita, namastasyai, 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 namo namah. Wo Devi Mata, that goddess, जो सभी के अंदर शक्ति के रूप में उपस्थित है, शी रिसाइड्स इन ऑल एज द वेरी एनर्जी फॉर्म, सो इन ऑल बीइंग्स देयर इज डिविनिटी। वंस वी बिकम बेटर ह्यूमंस, देयर इज डेफिनेटली अ पॉसिबिलिटी फॉर अस टू बिकम डिवाइन। विवेकानंद स्वामी जी सेड, एवरी सोल इज पोटेंशियली डिवाइन, सब में दिव्यत्व है, जानने की बस कमी है। और ये इंस्टीट्यूट ऑफ ह्यूमन वैल्यूज जैसे जैसे हमको बेहतर आदमी बनाएगा, मनुष्य बनाएगा, वैसे वैसे हमें अपनी दिव्यता की ओर भी लेकर जाएगा। जयचंद्र जी यहाँ पर है, उनका योगदान जो इस यूनिवर्सिटी के लिए है वो अविस्मरणीय है। उन्होंने जितनी मेहनत करके इस यूनिवर्सिटी को सही समय पर सारे परमिशंस दिलाए, उसके लिए हम आजीवन उनके आभारी रहेंगे। और जयचंद्र जी ने पूछा कि स्वामी जी आप कह रहे हैं इंस्टीट्यूट फॉर सत्य साई यूनिवर्सिटी फॉर ह्यूमन एक्सीलेंस, फॉर इकोनॉमिक एक्सीलेंस, फॉर मेडिकल एक्सीलेंस, फॉर
फाइनेंशियल एक्सीलेंस वो सब तो समझ में आता है, लेकिन ये ह्यूमन एक्सीलेंस क्या है, इसे हम गवर्नमेंट को कैसे समझाएं कि क्या करना चाहते हैं। तो मैंने कहा कोई यदि लॉ यूनिवर्सिटी जाता है तो लॉयर बन के बाहर आता है, कोई जाता है मेडिकल यूनिवर्सिटी में तो डॉक्टर बन के बाहर आता है, कोई और जाता है इंजीनियरिंग कॉलेज में तो इंजीनियर बन के बाहर आता है। जो सत्य साई यूनिवर्सिटी फॉर ह्यूमन एक्सीलेंस में जाएगा वो भगवान बन के बाहर आएगा, आत्मा इंसान बनकर में। तो ह्यूमन एक्सीलेंस यही है, इंसान आता है और भगवान बनकर जाता है, दिव्य बनकर जाता है। ये सोच है, ये हमारी कोशिश है, ये प्रयास है कि जितने लोगों तक ये बात पहुंचाई जा सके, जिस भी माध्यम से, आज तकनीकी माध्यम से ही पहुंचाना पड़ेगा, ऑनलाइन, कंप्यूटर, इंटरनेट, दिस इज़ द मीडियम विथ विच वी कैन रीच टू मैनी मैनी पीपल। सो वी आर सून लॉन्चिंग अ कंप्लीट प्रोग्राम विद अ वेबसाइट एंड ऑल दिस डाउनलोडेबल मटीरियल, यू कैन स्टडी, यू कैन राइट एग्जाम्स, यू कैन सर्टिफाई योर सेल्फ, ऑल दिस विल हैपन विद द पैसेज ऑफ टाइम। आइडिया इज दैट वी वॉन्ट टू लीव बिहाइंड द वर्ल्ड बेटर देन वॉट वी रिसीव्ड। जो दुनिया हमको मिली है उससे बेहतर दुनिया हम छोड़ कर जाएँ, तब हम कह सकते हैं कि हमने सही जीवन जिया है, सही शिक्षा पाई है, सही काम किया है। वी हैव लिव्ड अ गुड लाइफ इफ़ यू लीव द वर्ल्ड बिहाइंड अस अ बेटर वर्ल्ड देन द वर्ल्ड दैट वी रिसीव्ड फ्रॉम आवर फोर फादर्स। सो लेट अस वर्क टुगेदर, आइए सब मिलकर काम करें, सबके सहयोग से, सबके साथ से ही, जैसे उन्होंने कहा सरकार का प्रयास रहता है, साथ में सरकार के संस्थाएँ ये जुड़ें और समाज भी जुड़े। मैं कहता हूँ तीनों जुड़ना ज़रूरी है, सरकार, समाज और ऐसी सेवा संस्थाएं, ये तीनों जुड़ने पर ये कार्य बहुत ही तेज गति से हो सकता है। उत्तराखंड की देवभूमि से जैसे श्रीनिवास जी ने कहा आप आई हैं, और एक तरह से उत्तराखंड का जो वो वाइब्रेशन होता है कि गंगा माँ वहाँ बहती है, वहाँ हिमालय है, संत महात्मा मुनिजन वर्षों से वहाँ पर तपस कर रहे हैं, वेद उपनिषद की वाणी वहाँ से सुनाई देती है, ऐसा लगा कि वो सब कुछ, वो पवित्रता भी आप अपने साथ लेकर आज यहाँ पर आई हैं, और हमको यहाँ पर लगता है कि एक उत्तराखंड ही बन गया, एक तरह से ये पवित्र वातावरण बन गया है यहाँ पर। आपका बहुत बहुत अभिनंदन, आपका स्वागत है, आप बार बार आइए। मैं हमेशा कहता हूँ ये कोई आश्रम या कोई मंदिर ये नहीं है, आपकी माता आपके पिता का घर है, जब आपका मन हो आप आइए, जितना जज चाहे आप रहिए, और जितना आप इसको इसका अनुभव करना चाहें उसका अनुभव करिए, आपका हमेशा स्वागत रहेगा। हम नवंबर में ज़रूर उत्तराखंड आएंगे, और वहाँ भी ऐसी एक आध्यात्मिक संस्था का की शुरुआत हो, और लोगों तक सचमुच में जहाँ सर ऋषि मुनियों ने शुरू की है ये बात, वो बात वहीं से चालू होकर दुनिया के कोने तक पहुँचे, भारत फिर विश्व गुरु जैसे स्थान पर आए, और यही हमारी जो है भारतीय होने की जो जिम्मेदारी है, हमारा जो बाध्यता है, जिम्मेदारी, वो हम पूरी तरह निर्वहन कर सकेंगे। आपको फिर पुनः हमारा आभार व्यक्त करते हुए, जयचंद्र जी को पुनः हमारे तरफ से, उन्होंने शायद पहली बार मुझे हिंदी में बोलते हुए सुना, आप आई हैं इसीलिए, नहीं हिंदी भाषा में कोई भेद नहीं है, भाषाएं तो सब एक माध्यम है, शब्द तो अंदर से आ रहे हैं, भाषा तो केवल माध्यम है। चाहे कोई भी नॉर्थ इंडियन खाना खाएं, साउथ इंडियन खाना खाएं, भूख मिटाने के लिए खाना खाया जाता है, वैसे भाषा कोई भी हो वो माध्यम है एक विचार को व्यक्तियों तक पहुंचाने का। तो मुझे भी बड़ा अच्छा लगा आपके आने की वजह से मुझे हिंदी बोलने का अवसर मिला। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। सभी सुखी रहे, सभी आरोग्य से रहे, सभी यह सब जगह शुभ और अच्छा ही देखें, किसी को कोई दुख ना हो। नवरात्रि के इस पावन पर्व पर उस जगन माता से ये प्रार्थना करते हुए आज का कार्यक्रम हम यहाँ पर विराम देते हैं, इसको समाप्त करते हैं। जय साहब।